क्या आपका भी बर्ड आपको बाइट करता है? दोस्तों, बर्ड्स दो तरह की बाइटिंग करते हैं। एक होती है एग्रेशन यानी गुस्सा, और एक होती है प्यार वाली हल्की बाइटिंग जिससे निबलिंग कहते हैं। अब आपको कैसे पता चलेगा कि बर्ड प्यार कर रहा है या गुस्सा? इसके लिए आपको उसकी बॉडी लैंग्वेज समझनी होगी। अगर बर्ड के सर के फेदर्स खड़े हैं, पंख थोड़े खुले हैं और वो आई पिनिंग के साथ आगे बढ़ रहा है, तो ये गुस्सा है। वहीं दूसरी तरफ अगर बर्ड के हेड फेदर्स बिल्कुल रिलैक्स हैं, वो हल्की आवाजें निकाल रहा है और धीरे धीरे बीक चला रहा है, तो वो आपको क्लीन कर रहा है और अपना प्यार दिखा रहा है। अगर आपको ये जानना है कि जब बर्ड ज्यादा काटें तो उसकी ये आदत कैसे ठीक करें, तो कमेंट्स में लिखो पार्ट 2। तब तक के लिए फॉलो और सब्सक्राइब कर लो। और